ପିଲାମାନେ ଆଜିର ଏ ସରସ୍ୱତୀ ଗଣିତମାଳା ଦ୍ୱିତୀୟ ଶ୍ରେଣୀର ଆଉ ଏକ ନୂତନ କାଳାଂଶକୁ ତମମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ସରସ୍ୱତୀ ଗଣିତମାଳା ଦ୍ୱିତୀୟ ଶ୍ରେଣୀ, ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିର ଅଧ୍ୟୟନ କରୁଛ ସେଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ପୁସ୍ତକର ପୃଷ୍ଠ ନମ୍ବର 1 ରୁ 110 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତ ପାଠ ବୁଝାଇ ଦେଇଛି। ଆଜି 111 ପୃଷ୍ଠାର ଗଣିତ ବୁଝାଇବି। ତେବେ ତମମାନଙ୍କୁ ସୂତ୍ର ଜଣାଥିବ ଯେ ଭାଜ୍ୟ ସମାନ କ'ଣ, ଭାଜକ ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ ଯୁକ୍ତ ଭାଗଶେଷ। ଦେଖୁନ, ଲେଖିଥିଲି ବୁଝେଇଥିଲି ଏ ଯେ ଭାଜ୍ୟ ସମାନ ଭାଜକ ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ, ତାକୁ ବନ୍ଧନ ଲେଖି ରଖିବ, ଯୁକ୍ତ ଭାଗଶେଷ। ଭାଜକ ସମାନ ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଗଶେଷ ଭାଜିତ ଭାଗଫଳ, ବନ୍ଧନ ରଖି ଆ ସମାଧାନଟା ଆଗ କରିବ। ବିୟୋଗ ଚିହ୍ନ, ଭାଗଶେଷ ସମାନ ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଜକ ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ, ଭାଗଫଳ ସମାନ ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଗଶେଷ ବା ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଗଶେଷ ଭାଜିତ ଭାଜକ। କାରଣ ଏଠି କେତେକ ଜାଗାରେ ଭାଗଶେଷ ଥାଏ, କେତେ ଜାଗାରେ ଭାଗଶେଷ ବଳି ନଥାଏ, ଶୂନ ଥାଏ। ଯଦି ଭାଗଶେଷ ଶୂନ ସେଠି ପ୍ରଥମ ସୂତ୍ରରେ ପ୍ରଯୁଜ୍ୟ, ଆଉ ଯଦି ଶୂନ ନାହିଁ ଏଠି ଏଇ ସୂତ୍ରଟି ପ୍ରଯୁଜ୍ୟ। ତେବେ ପିଲେ ସୂତ୍ର ତ ଜାଣିଲ ନା, ଏବେ ପୃଷ୍ଠ ନମ୍ବର 110କୁ ଆସ। 109ର ସମସ୍ତ ପାଠ ମୁଁ ବୁଝେଇ ଦେଇଛି ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ, 110ର ସମସ୍ତ ପାଠ ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ବୁଝେଇ ଦେଇଛି ମୋ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଆଜି 111କୁ ଆସ। 111 କ'ଣ କହିଲା, 4କୁ 6 ଦ୍ୱାରା ଗୁଣନ କଲେ ଗୁଣଫଳ ଯେତେ, କେଉଁ ସଂଖ୍ୟାକୁ 3 ଦ୍ୱାରା ଗୁଣଫଳ ଗୁଣଫଳ ସେତେ ହେବ। 4କୁ 6 ଦ୍ୱାରା ଗୁଣନ କରିବା, 4 × 6 = 24। କେଉଁ ସଂଖ୍ୟାକୁ 3 ଦ୍ୱାରା ଗୁଣନ କଲେ 24 ହେବ, ନା ସଂଖ୍ୟାଟି ଗୁଣନ 3 = 24 ନାଇଁ କି। ତେବେ ସଂଖ୍ୟାଟି ସମାନ 24 / 3, ତେବେ ସଂଖ୍ୟାଟି ସମାନ 3 × 8 = 24, ଉତ୍ତର 8 ବାହାରିଲା ନାଇଁ କି। 24କୁ 3 ଦ୍ୱାରା ଭାଗ କନେ, ତାପରେ 49 / 7 ସମାନ କେତେ, 49 / 7 ସମାନ କେତେ, ନା 49କୁ 7 ଦ୍ୱାରା ଭାଗ କରିଦେଇଦେବ ହେଲା। କ'ଣ କରିବା, 49 / 7 ସମାନ ଉତ୍ତରରେ 7 ଆସିବ, କାହିଁକି 7 × 49 ପରା 49 / 7 ସମାନ 7 ହେଲା। ଭାଜ୍ୟ ଦେଇଛି, ଭାଜକ ଦେଇଛି, ଭାଗଫଳ ଦେଇଛି, ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା। ଭାଜ୍ୟ ଦେଲା 47, ଭାଜକ ଦେଲା 8, 5, ଭାଗଫଳ ଦେଲା 9, ହେଲେ ଭାଗଶେଷ କେତେ ହେଲା। ଆମେ ଭାଗଶେଷ ଦେଖିବା ସୂତ୍ରରେ କ'ଣ, ଭାଗଶେଷ ସମାନ ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଜକ ଗୁଣ ଭାଗଫଳ ହେଲା। ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଜକ ଗୁଣ ଭାଗଫଳ, ବହିରେ ସୀମିତ ଜାଗା ଯୋଗୁଁ ମୁଁ ସମାଧାନଟି ଖାତାରେ କରି ଦେଖୁଛି। ଦେଖ ଭାଗଶେଷର ସୂତ୍ର କ'ଣ, ଭାଗ ଶେଷ, ଭାଗଶେଷ ସମାନ, ଦେଖ ଭାଗଶେଷ ସମାନ ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଜକ ଗୁଣ ଭାଗଫଳ ହେଲା। ଭାଜ୍ୟ ବିୟୋଗ ଭାଜକ ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ, ଭାଜ୍ୟ କେତେ ଦେଇଛି ନା, ଭାଜ୍ୟ 47 ବିୟୋଗ ଭାଜକ କେତେ ଦେଲା 5, ଭାଗଫଳ କେତେ ଦେଲା 9 ସମାନ 47 / 5 = 45। 47 × 5 = 7, 5 = 2, ଉତ୍ତର 2 ବାହାରିଲା ହେଲା। ତାହେଲେ ଭାଗଶେଷ କେତେ, 2। ଏବେ ଆସ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର 13କୁ। 13ରେ କହିଛି ଯେ ଭାଜକ ଦେଇଛି 6, ଭାଗଫଳ 8, ଭାଗଶେଷ 2, ହେଲେ ଭାଜ୍ୟ କେତେ। ଆମେ ତ ଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଜାଣିଛୁ, ଭାଜ୍ୟ ସମାନ ଭାଜକ ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ ଯୁକ୍ତ ଭାଗଶେଷ। ଭାଜକ କେତେ 6, ଗୁଣନ ଭାଗଫଳ 8, ଯୁକ୍ତ ଭାଗଶେଷ କେତେ 2 ସମାନ
छा के अठचाश युक्त दुई सामान पचास ताले भाज्य पचास भाजक दे न भाज्य तेसठी भाग सुनले भागफल के देख ये भागफल गोटे सूत्र अच्छी भागफल सूत्र कौन देख मुझे भागफल दुईटा सूत्र अच्छे गोटे भाज्य भाजित भाजक आ गए भाज्य वियोग भाग शेष भाजित भाजक है देख भागफल सूत्र एटा पक है भाग शून खाली भाजक न भाज्य तेसठ ते न सता तेसठ भागफल सात हम है भाजक न भाग भाज्य तेसठ आम कौन करवा तो भागस शून अच्छी जो भागस शून थाए केवल भाग करदे जेरी भागशेष बलका थे ये सूत्रटी पकईवा जोटा कि भाज्य वियोग भागशेष भाजित भाजक कि भाग भागशेष शून अच्छी भाज्य भाजित भाजक करदे भागफल सामान भाज्य भाज्य केसठ भाज्य भाजित भाजक सामान सात नौशता तेसठ तेसठ न द्वारा भाग कर भाज्य भागफल तो भाग भाजक केजक रूत देख ये जो भाजक दे भाजक सामान भाज्य वियोग भागशेष भाजित भागफल तान भाज्य भागशेष प्रथम वियोग करदे भाज्य केते एकस्तरी वियोग भागशेष एक प्रथम बलकड़ा बाद हो जाऊ है जो भाजक सर भाज्य वियोग भागशेष भाजित भागफल भाज्य वियोग भागशेष भाजित भागफल बाहरी पड़ उत्तर सामान एकस्तरी एक सतुरी भाजित दस सतुरी भाजित दस मान के दसता सतुरी उत्तर सात बाहर तेल भाजक के देख षोल नंबर तेयालीस भाजित छ सामान भागफल केत भागशेष के सामान मान छा भाग कले कटिव ना से बड़ी पड़ब तेनाली आम साधारण भाग क्रिया भाग करवा ये पड़े मौखिक तेयालीस छता के बयालीस एक बढ़ला तेने एक बढ़ला जरा भागशेष रही भागफल तो सात पड़ा है मन रहा ना कौन करवा तेयालीस तो छ देख तेयालीस भाजित छता बयालीस तीन दुई गला एक सात पूर्ण एक विभक्त है आसीगला सात भाग मान आम दरकार कौन भागफल सात आ भागशेष एक आउ कौन बड़ी पड़ा तापर सतर नंबर प्रश्न को आस पैंचाश टकर सामान पांच भाग एक भाग जे के टाँह बहुत सहज ना पैंचाश भाजित सामान पाँच भाग कर भाग करद पैंचाश को पाँच द्वारा भाग कर भागफल न पड़ा ताने के टाँह है नौ टाँह चालीस टकर सामान चार भाग रु एक भाग जे के टाँह हम चालीस को नौ टाँग लिख दे यार उत्तर ये भागफल सात भागशेष एक पृष्ठ नंबर षोल ए प्रश्न नंबर षोल पृष्ठ शह एगार चालीस टकर सामान चार भाग मान चालीस को चार द्वारा भाग करवा चालीस भाजित चार उत्तर के बाहर चार दस चालीस आउ कौन है चालीस टकर सामान चार भाग रु एक भाग है दस छर अधा के कौन जिनस अधा मान तो सामान दुई भाग सामान दुई भाग आउ कौन है छर अधा मान छाजित दुई सामान तीन है छर अधा तीन चौबीस टी पेंडु को सामान आठ भाग कले गोटे भाग रत पड़ब सामान आठ भाग कही मैंने चौबीस टी पेंडु को भाज्य है द्वारा है भाजक
चबिश टी पेंडु को समान आठ भाग कले गोटे भाग के चबीस भाजित आठ समान आठ तीरी चबीस तीन बाहर उत्तर देख नजे धर मु लिखी चबीस आठ पकेबी उत्तर हम आठ तीरी चबीस तीन बढ़ला मान तीन पड़ा है दुईट क्रमिक संख्या जोगफल तेर संख्या दुईट स्थिर कर यहाँ गोटे नौ प्रकार प्रश्न आसला देख सब तुम जान दुईट क्रमिक संख्या मध्य दुईट क्रमिक संख्या मध्य पार्थक्य सब एक थाए धर पाँच आ छ पार्थक्य छाँच गला एक धर बार तेर है क्रमिक संख्या बार तेर क्रमिक संख्या मध्य पार्थक्य तेरह बार एक एक तेणु सब मन रख दुईट क्रमिक संख्यार जोगफल सब कौन हम जहाँ भी थी तम दुईट क्रमिक संख्या मध्य पार्थक्य के एक है तेणु से बड़का एकटा को आम जब पूरा संख्यार काढ़ी नवा एवं ताकू समान दुई भाग करदे ताले कौन हम से रही मैंने संख्यार बाहरी जो देख आम कौन करवा दुईट क्रमिक संख्यार जोगफल तेर संख्या दुईट स्थिर कर दुईट क्रमिक संख्या मध्य अंतर सामान एक लिखा दुईट क्रमिक संख्यार अंतर एक दुईट क्रमिक संख्या अंतर एक आम जानचु तेनाली कौन करवा तेर वियोग एक समान के बार बर्तमान बार को समान दुई भाग द्वारा भाग करवा उत्तर हम छ बर्तमान कौन आसा है कौन सान संख्या यहाँ है कौन समान सान संख्या बा प्रथम संख्या पूर्णच्छेद देदे द्वितीय संख्याटी परवर्ती संख्याटी बड़ संख्याटी आम कौन करवा बार बड़ संख्या समान बार वियोग दुई है ना सान संख्या के छ बाहर ना बड़ संख्या समान छुक्त एक छुक्त एक समान सात प्रश्न आसब तुमको जे ये कौट आसला ना आम प्रथम बड़का एक बार वियोग कर देलु ए भाया प्रश्न जिते थर भी आसब तुम चिंता करार किसी ना जे दुईट क्रमिक संख्यार जोगफल एक तेर संख्या दुईट स्थिर कर दुईट क्रमिक संख्या मध्य अंतर सब एक थाए पार्थक्य एक थाए तेणु आम जोगफल एक वियोग करद तो एक वियोग करदे तेर एक गला के बार है ना बर्तमान बार को आम सामान दुई भाग कर छसब ये सान संख्या हम बड़ संख्या सामान परवर्त संख्या छ एक सात है संख्या दुईट है छत तेरे पिले आज तो शहे एगार पृष्ठा सरला परवर्ती कालांश शहे बार पृष्ठा करवा रोची भगवान तुम मान मंगल करतु जय जगन्नाथ।